अरे कल्लू ये देख, उस कमीने ने मेरी क्या हालत कर दी। उसकी इतनी हिम्मत, चल उसे अभी सबक सिखाते हैं। चलो इस खिलौने की मदद से उस कुत्ते का ध्यान भटकाता हूँ। अरे ये सुंदरी कौन है, चलो चलकर देख लेता हूँ। हाँ हाँ जल्दी जा, जब तक मैं तेरा चिकन लेकर भाग जाता हूँ। अरे मेरे साथ तो धोखा हो गया। ये जरूर उसी कमीने का काम होगा, आज तो उसे पक्का नहीं छोड़ूंगा। नो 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 नो। अबे ये तो पीछे ही पड़ गया, चल जल्दी से भाग। अरे तू मेरे पीछे क्यों पड़ा है, चल उधर जाना। अरे कोई फायदा नहीं, जब तक तू इधर पहुंचेगा मैं इसे खा जाऊंगा।